अरे राजू। अरे अरे भाई क्या हुआ, बोलो क्या हुआ। अरे आज तो दादी का बर्थडे है, गिफ्ट नहीं देगा क्या? अरे हाँ आज तो दादी का बर्थडे है, पर मेरे पास तो पैसे नहीं है दादी को गिफ्ट देने के लिए। अरे उससे क्या, चल जल्दी से, रास्ते में कोई जुगाड़ मिल ही जाएगा, पाऊ भी तो लेना है, चल जल्दी। राजू इस माल को तो जाल में फंसाना पड़ेगा। अरे ये क्या है यहाँ पर किसने डाला, देखती हूँ। प्यार की कहानी, ये तो बहुत मस्त है। चल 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 चुपके से चुरा के भागते हैं। मेरी बेटी का फोन आ गया। अरे कैसी है मेरी बेटी? सॉरी दादी, मैं आपके बर्थडे में नहीं आ सकती, मेरे साथ कोई इमोशनल प्रॉब्लम हो गया है।